दवाई पेट में जाने से पहले 2 सेकंड दिमाग में ज़रूर जानी चाहिए। पिछले दिनों कफ सिरप में जहरीला केमिकल मिलने की खबरें आई हैं। कई जगह बच्चों की मौतों की रिपोर्ट आई। अब सवाल यह है कि हम क्या देखें और किससे बचें। तो इसका तरीका यह है कि पहले आप बॉटल को घुमाओ, ब्रांड, उसका निर्माता, बैच नंबर, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी साफ पढ़ो, शॉर्टकट मत लगाओ। दूसरा, बैच को सर्च करो, बैच नंबर गूगल समाचार में डालो, किसी रिकॉल अलर्ट की खबर देखो और इस्तेमाल मत करो। तीसरा, किसके लिए यूज़ कर रहे हो? छोटे बच्चों को कफ सिरप बिना डॉक्टर के नहीं देना है। कई सिरप कोडिन, सेडेटिंग, एंटीहिस्टामिन होते हैं जिनसे नींद या सांस रुकने का रिस्क होता है। चौथा, कंपोजिशन पढ़ो, ग्वानाफेंसिन, डेक्स्ट्रामेथाफोरेन, क्लोरोफेनामाइन वगैरह ठीक है, पर ग्लिसरीन, प्रोपाइलिन, ग्लाइकोल जैसी चीज़ें फार्मा ग्रेड होनी चाहिए। सस्ता इंडस्ट्रियल ग्रेड मिलावट से टॉक्सिन आ सकते हैं। पाँचवा, लक्षण पहचानो, लेने के 24 से 72 घंटे में उल्टी, पेट दर्द, चक्कर, पेशाब कम होना, बंद होना है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। बोतल और रसीद भी साथ में ले जाएं। छठा, कम्बिनेशन से बचो। ऑल इन वन सिरप बड़ा पॉपुलर होता है, पर इससे ये अक्सर बेकार और रिस्की होता है। सीधे उपाय, पहले गर्म पानी, भाप लो, फिर आराम करो। सातवां, केवल भरोसेमंद सोर्स से दवा लो। अगर सील टूटी है या होलोग्राम मिसिंग है, सस्ता है तो रेड फ्लैग रेज कर दो। आखिर में बात साफ है, खांसी ज़्यादातर वायरल है और अपने आप ठीक हो जाती है। हर खांसी सिरप नहीं, सिरप लेना ही है तो जांच समझ कर लें।